मेरी आज की रेसिपी है टिंडे चिकन, जिसके लिए हम लेंगे 1 कटोरी टिंडे, आधा किलो चिकन, 1 अदद प्याज, अदरक लहसुन, 1 टमाटर, 5 से 6 सब्ज़ मिर्चें। इन तमाम को एक साइड पे करेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 1 बड़ा टेबलस्पून घी का शामिल करेंगे और प्याज को उसमें कटिंग करके शामिल करेंगे। अब प्याज को इसमें शामिल करके अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन करेंगे। जब हमारा प्याज घी में अच्छी तरह फ्राई हो जाए तो जो हमने चिकन लिया था वो तमाम चिकन इसमें शामिल करेंगे। चिकन को इसमें फ्राई करेंगे। हमारा चिकन फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि हमारा चिकन फ्रीज़्ड है। अब हमारा चिकन जब अच्छी तरह फ्राई हो जाए और कलर चेंज कर ले तो जो हमने चीज़ें ली थी, अदरक, लहसुन, सब्ज़ मिर्चें, ज़ीरा, काली मिर्चें, इन तमाम चीज़ों का पेस्ट बनाएंगे। इन तमाम चीज़ों का पेस्ट बनाने के बाद इनको इसमें शामिल करेंगे। टमाटर लेंगे, उसको अच्छी तरह कटिंग करेंगे, टमाटर को इसमें शामिल करेंगे। इन तमाम को इसमें शामिल करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे। थोड़ा सा पानी शामिल करने के बाद इनको अच्छी तरह इसमें गला लेंगे। जब हमारा टमाटर इसमें अच्छी तरह गल जाए और ये जो पानी हमने इसमें शामिल किया था ये खुश्क हो जाए तो इसमें हम मसाला जात लेंगे। 1/2 टेबलस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून सुर्ख मिर्चें और 1 टेबलस्पून ही नमक इसमें शामिल करेंगे। नमक को इसमें शामिल करने के बाद अब हम इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे। इतना फ्राई करें कि हमारे मसाला जात इस चिकन में अच्छी तरह भून जाए। जब हमारा चिकन यूँ घी छोड़ दे और अच्छी तरह भून जाए तो जो हमने टिंडे लिए थे वो इसमें शामिल करेंगे। टिंडों की क्वांटिटी थोड़ी कम है, आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं टिंडों की क्वांटिटी इसलिए कम रखती हूँ क्योंकि हम लोग टिंडे बहुत कम खाते हैं, लेकिन एज़ अ फ्लेवर मुझे ये टिंडे बहुत पसंद है, इसलिए मैं इसमें शामिल लाज़मी करती हूँ। जब भी मेरा दिल करे तो मैं ये टिंडे इसमें शामिल कर रही हूँ। आप अपनी मर्ज़ी से क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इनको इसमें अच्छी तरह फ्राई करेंगे। इतना फ्राई करें कि हमारे टिंडे और चिकन आपस में मिक्स हो जाएं। अब 1/2 कप पानी लेंगे, 1/2 कप पानी लेकर इसमें शामिल करेंगे। अब इसको 10 से 15 मिनट के लिए हम दम पे रखेंगे ताकि हमारे टिंडे और चिकन अच्छी तरह गल जाएं। जब हमारे टिंडे और चिकन अच्छी तरह गल जाए और हमारे टिंडे घी छोड़ दें तो इसमें हम 1/2 टेबलस्पून गरम मसाला होममेड शामिल करेंगे और धनिया शामिल करेंगे। धनिया को इसमें शामिल करने के बाद हमारे टिंडे चिकन रेडी है। इसको डिश आउट करें। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।